اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم عليه. تمام اسٹوڈنٹس کو اپنے چینل اسٹڈی ود نصر اللہ خان میں خوش آمدید کہوں گا. آڈٹ کے کوشچن ہمارے جاری ہیں. اسٹوڈنٹس کی بھرپور فرمائش کے اوپر یہ میں نے اسٹڈی شروع کی آڈٹ کی, اور اس زمن میں آج انشاءاللہ ہم کوشچن نمبر 2 اس کا کور کریں گے, ڈیفائن آڈٹ اینڈ وٹ آر ایڈوانٹیجز آف آڈٹ. تو آج ہم نے اس کا انشاءاللہ اس کو ڈسکس کرنا ہے. تو اس کے جو پچھلے کوشچن میں اسٹوڈنٹ ہم نے یہ ڈسکس کیا تھا کہ آڈٹ کیا ہوتا ہے اور اس کی کیا ریکوائرمنٹس ہوتی ہیں, تو آج ہم یہ ڈسکس کریں گے کہ آڈٹ کیا ہے اور اس کے ایڈوانٹیجز کیا ہوتے ہیں. تو سب سے پہلے ایک چھوٹی سی مونٹگومری کی ایک چھوٹی سی ڈیفینیشن ہے کہ آڈیٹنگ از اے سسٹمیٹک ایگزامینیشن آف اے بکس اینڈ ریکارڈز آف اے بزنس اور ادر آرگنائزیشن ان آرڈر ٹو اسرٹین اور ویریفائی ٹو رپورٹ اپان دی فیکٹس ریگارڈنگ اٹس فائنینشیل آپریشنز اینڈ دا ریزلٹ دیئر آف. تو دس پازیٹیو اسپیکٹ آف آڈیٹنگ gives benefit to different classes of society. یعنی کہ یوں سمجھ لیں جس طرح ہم نے لاسٹ ٹائم یہ ڈسکس کیا تھا کہ ایک ایگزامینیشن آف بکس آف اکاؤنٹس ہے, بالکل اسی طریقے سے آج بھی ہم یہ ڈسکس کر رہے ہیں کہ آڈٹ بیسیکلی ایک اس طریقے کے بکس آف اکاؤنٹ کو ایگزامن کرنا ہوتا ہے کہ جو ایک اکاؤنٹنٹ نے پریپیئر کیے ہیں اور بزنس کے اندر جو اس کی ٹروتھفلنیس ہے اور جو ریلائبلٹی ہے اس سب کی ایشورنس جو ہے وہ آڈٹ کی ذمہ داری ہوتی ہے. اب ایک چھوٹے سے ڈیفینیشن یہ کر لینے کے بعد وہ ہم آلریڈی پچھلے اس میں کر چکے ہیں, تو یہ ایک اور انداز ہم یہ دیکھ سکتے ہیں کہ ایڈوانٹیجز آف آڈٹنگ کہ ایڈوانٹیجز آف بزنس, ایڈوانٹیجز ٹو آنرز, ایڈوانٹیجز ٹو گورنمنٹ اسٹیٹ, ایڈوانٹیجز ٹو جنرل پبلک. یعنی کہ آڈٹ کے ہم فائدے اس طرح ڈسکشن وائز کر سکتے ہیں کہ بزنس کے لیے, پبلک کے لیے, گورنمنٹ کے لیے اس کے کیا ایڈوانٹیجز ہیں. تو ایک تھوڑا سا اس طریقے سے ڈیفرینشیٹ کر لینے کے بعد ہم واپس پوائنٹ پہ آتے ہیں کہ آڈٹ کے بزنس کے لیے کیا بینیفٹس ہیں. نمبر ون, ایکسپریشن آف اوپینین کہ انٹرنیشنل اسٹینڈرڈ جو ہیں آڈیٹنگ کے, وہ جو اس کے آبجیکٹیوز ہیں اور جو جنرل پرنسپلس ہیں گورننگ این آڈٹ اسٹیٹ دیٹ دی آبجیکٹیو آف این آڈٹ آف فائنینشیل اسٹیٹمنٹ از ٹو اینیبل دی آڈیٹر ٹو ایکسپریس این اوپینین. یوں سمجھ لیں کہ آڈٹ کی پرائمری آبجیکٹس جو ہم نے لاسٹ ٹائم پڑھے, یہ اس کا ایک مینڈیٹری حصہ ہوتا ہے کہ آڈیٹر جو ہے اپنی اوپینین کا اظہار کرے کہ ویدر دی اکاؤنٹس آر شوئنگ ٹرو اینڈ فیئر ویو اور ناٹ. اسی طریقے سے پوائنٹ نمبر 2 میں آ جائیں, ڈیٹیکشن اینڈ پریونشن آف ایررز کہ آڈٹ کے ایک ایڈوانٹیج یہ بھی ہیں کہ اگر آپ بزنس کو چلا رہے ہیں اور ان آرڈر ٹو پروٹیکٹ یور بزنس آڈٹ از مینڈیٹری, تو ایررز ویدر کمیٹڈ انوسنٹلی اور ڈیلیبریٹلی آر ڈسکورڈ بائی آڈٹ اینڈ اٹس پریزنس پریونٹس دیئر اکرنس ان فیوچر, تو دس دے کین بی ریکٹیفائڈ اینڈ پریونٹڈ. تو یوں سمجھ لیں کہ آڈٹ کا ہونا اس حوالے سے بھی بہت زیادہ بینیفیشل ہوتا ہے کہ بزنس کے اندر جو آپ کے پران ہوتے ہیں ایررز کے اور جو آپ کے فراڈس کے جو معاملات ہوتے ہیں وہ کسی حد تک ریکٹیفائی ہو سکتے ہیں اور ڈیٹیکٹ ہو سکتے ہیں. نمبر 3 پہ ڈیٹیکشن اینڈ پریونشن آف فراڈس کہ جسٹ لائک ایررز دا فراڈز آر ڈسکورڈ بائی آڈٹ اینڈ اٹس پریزنس پرووائڈ اے مورل چیک آن دا اسٹاف اینڈ دس دیئر فیوچر پاسبلٹیز مینیمائز if not eliminated, کہ اگر آپ اس کو ایلیمینیٹ نہیں کر رہے تو آپ اس کو مینیمائز کر سکتے ہیں, آپ کے سارے فراڈ جو ہیں وہ دور ہو جائیں گے اور بزنس بالکل صحیح طریقے سے گرو کرے گا. اسی طریقے سے آڈٹ کے ایک اور ایڈوانٹیج ہے مورل چیک. یہ جو بھی ہم آگے جا کے آڈٹ کے کائنڈس بھی پڑھنے والے ہیں تو آلموسٹ یہ سب آپ کو اس میں ملے گا کہ آڈٹ مورل چیک ضرور رکھتا ہے کہ ان آڈٹ آلویز ہیز اے مورل چیک آن دی مینجمنٹ کہ وین دی نو دیئر ورک از گوئنگ ٹو بی آڈیٹڈ بائی این آڈیٹر تو دے ریمین مور کیئرفل and less prone towards fraudulent activities. ek simple si cheez hai ki jab main ek business mein ek apna accounts maintain kar raha hu and I know ki mera audit hona hai aur meri sari cheezon ko check kiya jana hai aur agar koi gadbad nikal aaye to bahut zyada embarrassment ka samna mujhe karna padega to yakeenan main apni tamam activities ko durust samt mein leke jaunga. iske baad number 5 pe market creditability ki usually the financial institution require the copy of audited accounts an auditor's report to eliminate the repaying ability of the borrower. So therefore, a client having a good report can easily get loan from bank. یقیناً ایک فائدہ creditability آپ کی گڈ ول کا ہو جاتا ہے کہ اگر آڈیٹر آپ کی اچھی رپورٹ بناتا ہے اور اگر وہ آپ کی انکوالیفائڈ ہوتی ہے اٹ مینس کلیئر رپورٹ ہوتی ہے تو آپ کو لون لینے کی فیسلٹیز بھی بڑھ جاتی ہے. نیکسٹ پوائنٹ آ جائیں اینڈ پوائنٹ نمبر 6 پہ کہ بزنس ایکوزیشن in case of merger of or amalgamation the accounts of extreme value to the concerned parties to have correct estimate of the worth
of the business ke aap exact worth business ki jaan paate hain with the help of audited accounts you are in a position to know the real financial statements of the business or on the basis of your this financial statement you are able to make your decision isi tarike se number 7 pe claims for compensation yani ki in the presence of audited accounts various claims like fire insurance profit participation fund etc can easily be settled down नेक्स्ट पे आ जाएं जी हमारे पास शेयर होल्डर सेटिस्फेक्शन है अकॉर्डिंग टू द स्टेवर्डशिप कंसेप्ट यानी कि जो पुराने जमाने में मुंशी का जो निज़ाम होता था द शेयर होल्डर जो ऑनर्स होते थे वुड लाइक टू सी द परफॉर्मेंस रिजल्ट ऑफ मैनेजर जस्ट उसकी मैनेजमेंट की वो एक परफॉर्मेंस ही देखा करते थे और टू हैव एश्योरेंस ऑफ द फेयर रिप्रेजेंटेशन ऑफ अकाउंट्स दे वुड लाइक टू गेट द अकाउंट्स ऑडिटेड तो विद द पैसेज ऑफ टाइम चूंकि बहुत ज़्यादा बिजनेस ग्रो कर गया और अब एक्टिविटीज़ ऑफ फ्रॉड बहुत ज़्यादा बढ़ गई तो फिर उस वजह से ये ऑडिट जो था ये शुरू किया गया और इसी वजह से ये शेयर होल्डर की बहुत ज़्यादा सेटिस्फेक्शन लेवल को भी हाई करता है कि जिस कंपनी में ऑडिट हो रहा होता है क्योंकि जो ऑडिटर्स होते हैं वो शेयर होल्डर्स के इंटरेस्ट को ही प्रोटेक्ट कर रहे होते हैं नंबर 9 पे वीकनेसेस इन सिस्टम के एट द एंड ऑफ द ऑडिट यूजुअली द ऑडिटर रिपोर्ट All the weaknesses through a letter they come across in the course of their audit work. Such a letter is called management letter. Yeah, isko ek letter of weaknesses bhi kehte hain. Or management can improve its procedure in the light of this letter. To ye jo weaknesses of system hote hain, agar aap ye janna chahte hain, to yakeenan ye audit report aapko bahut zyada benefit karti hai. Aur iske zariye se aap apne business ki mainly jo weaknesses hain aur jo points hain improvement aap wo karke aap apne business ko mazid grow kar sakte hain. Point number 10 pe check on directors hai ki audit can act as a check on directors and a precautions against fraud on the part of management तो चूंकि अपर मैनेजमेंट आपको पता है कि यूजुअली बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व होती है इस तरह की एक्टिविटीज़ में तो वो बहुत ज़्यादा फिर उनके ऊपर ये चेक जो है ऑडिट के जरिए किया जा सकता है पॉइंट नंबर 11 पे जी वैल्यूएबल एडवाइसेज हैं कि द ऑडिटर हैज एक्सपर्ट नॉलेज अबाउट द अकाउंट्स एंड फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स सो ही मे बी कंसल्टेड अबाउट दीज प्रॉब्लम चूंकि वो एक एक्सपर्ट हैंड होता है और बहुत से इदारों को ऑडिट करके वो आया होता है तो उसके पास बहुत से टेक्निकलिटीज होती हैं और मैनेजमेंट उससे एडवाइसेज ले सकती है और उसको बिजनेस में इंप्लीमेंट करके अपने बिजनेस को बहुत ज़्यादा साउंड और सिक्योर कर सकती है इसी तरीके से पॉइंट नंबर 12 है करेक्ट इन्फॉर्मेशन अबाउट बिजनेस तो ड्यू टू द फियर ऑफ ऑडिट द वर्क ऑफ अकाउंटिंग ऑलवेज रिमेन अप टू डेट एंड करेक्ट इन्फॉर्मेशन इज गिवन टू द मेंबर्स इन टाइम तो यकीनन ये एक बहुत बड़ा बेनिफिट है कि तमाम अकाउंट्स अप टू डेट हो जाएं और सही इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंच जाए तो स्टूडेंट ये 12 पॉइंट्स हैं हमारे ऑडिट के एडवांटेज बिजनेस के लिए इसी तरीके से मेरे पास एक और अंदाज से भी ये सवाल लिखा हुआ है तो आपको चूंकि जहाँ से ईजी लगे आप वो हेडिंग मिक्स कर सकते हैं ये मॉरल चेक हम पढ़ चुके हैं डिटेक्शन ऑफ एरर्स एंड फ्रॉड्स इसमें किसी और तरीके से लिखा होगा लोन फैसिलिटीज मिल सकती है इफ़ यू वांट टू नो योर बिजनेस प्राइस तो रनिंग बिजनेस जो है इज टू बी सोल्ड बाजू का ऐसा हो सकता है तो परचेज कॉन्सिडरेशन प्राइस जो आपके पास होती है कैन ईजिली बी डिटरमिंड कैलकुलेट ऑन द बेसिस ऑफ ऑडिटेड अकाउंट्स इसी तरीके से टैक्स पेमेंट में भी बिजनेस को फायदा होता है कि इफ अकाउंट्स आर ऑडिटेड देन दीज आर इजिली एक्सेप्टेड बाय द टैक्स डिपार्टमेंट फॉर द असेसमेंट ऑफ टैक्सेस एंड देयर इज नो नीड फॉर फर्दर इंक्वायरी तो लिहाजा टैक्स पेमेंट में भी आपको ऑडिटेड अकाउंट्स बहुत बेनिफिशियल होते हैं इसी तरह नंबर 6 पे सेटलमेंट ऑफ डिस्प्यूट्स है कि इफ एनी डिस्प्यूट राइजेज अमंग डायरेक्टर्स पार्टनर शेयर होल्डर रिगार्डिंग शेयर ऑफ प्रॉफिट एक्सेट्रा तो इट कैन इजिली बी सेटल्ड थ्रू द ऑडिटेड अकाउंट्स ये इंश्योरेंस क्लेम हम अभी रिसेंटली पढ़ चुके हैं यानी कि बाज़ अगर इंश्योरेंस क्लेम होते हैं इन केस ऑफ लॉस और डैमेज टू द बिजनेस प्रॉपर्टी ड्यू टू फायर अर्थक्वेक और थेफ्ट तो द ऑडिटेड अकाउंट्स फैसिलिटेट टू सेटल द इंश्योरेंस क्लेम एज इट इज़ नंबर 8 पे करेक्ट इन्फॉर्मेशन आपको बिजनेस की मिल जाती है तो ये स्टूडेंट्स हमारे पास कुछ और तरीके के ये पॉइंट आए हुए थे तो हमने ये भी डिस्कस किए हैं वापस मेन क्वेश्चन पे आते हैं कि जनरल पब्लिक के लिए ऑडिट के क्या फायदे अब जनरल पब्लिक के लिए पॉइंट नंबर 1 हम पढ़ते हैं सेटिस्फेक्शन अबाउट बिजनेस ऑपरेशन यानी कि अगर जनरल पब्लिक है लाइक अगर हम लोग हैं आपस में और हमने कोई बिजनेस में कोई इन्वेस्टमेंट की हुई है तो हमें ऑडिट के होने से क्या सेटिस्फेक्शन मिलेगी कि द पब्लिक इन जनरल इन द प्रेजेंस ऑफ ऑडिट रिसीव रिलायबल स्टेटमेंट्स ऑफ अकाउंटिंग ऑफ अकाउंट्स इंडिकेटिंग द ट्रू पोजिशन और फाइनेंशियल पिक्चर ऑफ द कंसर्न एंड दे कैन फेच रिजल्ट फ्रॉम इट एंड फील सेटिस्फेक्शन अबाउट इट तो यकीनन आपको एग्जैक्ट मालूमात मिलेगी और बीइंग अ जनरल पब्लिक जो हमने इन्वेस्टमेंट की है उस पर मिलने वाला डिविडेंड कम से कम हम इतना तो सिक्योर होंगे कि ऑडिट हुआ हुआ है और ये जो बिजनेस
हमें डिविडेंड हमारे साथ शेयर कर रहा है ये सही अमाउंट में कर रहा है। इसी तरह पॉइंट नंबर 14 पे सेफ्टी फ्रॉम एक्सप्लाइटेशन है कि द इंटरेस्ट ऑफ द पब्लिक एंड शेयर होल्डर इज सेफ गार्डेड इन द प्रेजेंस ऑफ ऑडिट अदरवाइज दे मे हैव एक्सप्लाइटेड बाई द मैनेजमेंट। Actually, this is the main reason for which the audit has been made compulsory in the public limited company, कि बहुत ज़्यादा exploitation हो जाती है general public जिसने अपना पैसा लगाया हुआ है और वो तमाम पैसा और जो उसके against profit आता है और वो जो directors होते हैं वो उसको exploit कर जाते हैं और जो true जिनको मिलने का हक होता है उस profit का जो share और dividend की शक्ल में वो नहीं मिल पाता, तो इस exploitation को दूर करने के लिए और आपके तमाम shareholders के right को safeguard और protect करने के लिए ही audit जो है ये as a tool अपनाया गया। Point number 15 पे facility for prospective investment, कि prospective investor can easily judge the position of the company and thus make the decision to invest in one company and not in the other. Similarly, the outsiders like bank ho gaya, tax authorities ho gaya, will rely upon business accounts if these are audited, otherwise not. यानी कि बहुत वाजे हो गया कि अगर आप प्रोस्पेक्टिव इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं बिजनेस के अंदर तो आप उसके ऑडिटेड अकाउंट्स देख लें, आपको उसकी सारी पॉलिसी का पता लग जाएगा और अगर हमें उसकी पॉलिसी का पता लग जाता है तो बिल्कुल हमारे लिए ये काम आसान हो जाएगा कि वी आर इन अ पोजिशन टू मेड आवर माइंड के टू इन्वेस्ट इन अ कंपनी और नॉट। इसी तरीके से हम इसके दूसरे अंदाज से पढ़ सकते हैं कि हमारा पब्लिक के लिए इसका क्या बेनिफिट होगा, सॉरी यहाँ पे अब इसके ऑनर्स के लिए बेनिफिट आ रहा है। हम अब आगे चलते हैं अपने मेन सवाल में टू गवर्नमेंट, कि गवर्नमेंट के लिए ऑडिट के अकाउंट्स होने का क्या फ़ायदा है। नंबर वन, इजी असेसमेंट एंड रिकवरी ऑफ टैक्सेस, यानी कि इन द प्रेजेंस ऑफ ऑडिटेड अकाउंट्स द टैक्स अथॉरिटीज कैन ईजिली असेस एंड रिकवर द इनकम्स एंड दस पास द असेसमेंट ऑर्डर। तो यानी कि इसको दो दफ़ा या तीन दफ़ा दोबारा ऑडिट करवाने की ज़रूरत नहीं है, यानी कि ऑडिटेड अकाउंट्स इतने रिलायबल होते हैं बिकॉज द ऑडिटर आप यूँ समझ लें कि ही इज़ फुली लाइबल टूवर्ड थर्ड पार्टी और एनी पार्टी हु मेक रिलाई अपॉन हिज स्टेटमेंट्स और किसी इदारे के साथ वो बिजनेस कर लें। तो लिहाजा इससे ये पता चलता है कि ऑडिटर एक ऐसी अथेंटिकेटेड शख्सियत होती है कि उसके बुक्स ऑफ अकाउंट्स के ऊपर लोग रिलाय करते हैं। तो इजी असेसमेंट एंड रिकवरी ऑफ टैक्सेस जो है गवर्नमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से इसका पॉइंट बन सकता है। इसी तरीके से 17 पे चेकिंग एक्साइज ड्यूटी इवेशन, जो लोग छुपा रहे होते हैं कि दी ऑडिटेड अकाउंट्स विल हेल्प इन चेकिंग दी इवेशन ऑफ एक्साइज ड्यूटी। अगर किसी इदारे में ऐसा हो रहा है तो ऑडिटर यकीनन इस पॉइंट को पिक करेगा और इसकी एक रिपोर्ट के अंदर ये ज़रूर शो कराएगा और गवर्नमेंट टैक्स चेकर को जो नुकसान पहुँचा उसकी तलाफी ज़रूर करवाता है। इसी तरीके से फॉरन एड्स जो हैं कि फॉरन एजेंसीज प्रेफर टू दोज बिजनेसेज हुज अकाउंट्स आर ऑडिटेड, एड हमेशा मिलते ही उन्हीं इदारों को है, क्योंकि देखें ना फॉरन एड बेसिकली लोग इसलिए नहीं दे रहे होते कि ये मिस अप्रोप्रिएट हो जाती हैं और मैनेजमेंट अपने ही इस इस्तेमाल में ले आती है। तो जो मैनेजमेंट अगर ऑडिट अकाउंट्स करवाती है तो फॉरेन एजेंसीज हमेशा उन्हीं इदारों को प्रेफर करते हैं एड देना कि जहां ऑडिटेड अकाउंट्स ऑडिट हो रहे होते हैं। इसी तरीके से नंबर 19 पे के चेकिंग इकोनॉमिक प्रोग्रेस, के द गवर्नमेंट कैन चेक द इकोनॉमिक प्रोग्रेस ऑफ द वेरियस कंपनीज बाय गोइंग थ्रू द ऑडिटेड अकाउंट्स and thus can know the overall economic position of the particular kind of business in the country and can take proper action for that. तो बहुत ही वाजह है कि अगर आप economic progress देखना चाहते हैं तो audited accounts आपको यहाँ पर भी बहुत ज़्यादा beneficial होते हैं। Point number 20, leading to economic progress, कि the joint stock companies have played a major role in boosting up the economic progress of a country in the modern age. The successful operation of the companies would have not been possible without the presence of audit. यकीनन क्योंकि audited accounts उनको इस लायक कर देते हैं कि वो अपने economic progress में अपना हिस्सा डालना शुरू कर देते हैं वो इदारे, and thus lead to the economic progress. इसी तरह privatization है कि if nationalized industries are running in loss constantly, the government may denationalize them after going through a ऑडिटेड अकाउंट्स ऑफ दीज इंडस्ट्रीज। यूँ समझ लें कि अगर कोई इदारे हैं नेशनलाइज और वो अपना सही तौर पे पार्ट प्ले नहीं कर रहे और गवर्नमेंट एक्सचेकर को बहुत ज़्यादा नुकसान हो रहा है, तो उस जमन में जिस तरीके से आजकल भी राइट साइजिंग का अमल जारी है, तो गवर्नमेंट जो है उन इदारों को प्राइवेटाइज कर सकती है ऑडिटेड अकाउंट्स की बेस के ऊपर और उनकी फाइनेंशियल पोजिशन को देख के। इसी तरह प्रॉपर सुपरविजन है कि वेयर द प्रोप्राइटर ऑफ अ बिजनेस कंसर्न कैन नॉट पर्सनली सुपरवाइज हिज अफेयर्स
The audit acts as a check on the working of the employers and losses caused by defalcation and are avoided. तो इसमें ये तमाम मामला बड़ी आसानी से audited accounts के जरिए देखे जा सकते हैं और बहुत ही easily उनको खत्म किया जा सकता है. इसी तरीके से दूसरे तरीके उसमें हमारे पास सवाल अवेलेबल हैं. मैंने आपको कहा था कि मैं दो दो नोट्स यहाँ साथ एक साथ चला रहा हूँ कि जो स्टूडेंट्स को आसान लगे वो उसको पिक कर सकता है. लाइक हमें ऑनर्स के लिए फ़ायदे, ऑनर सेटिस्फेक्शन रहेगी, हेल्पफुल रहेगा पार्टनर्स के लिए, शेयर होल्डर का प्रोटेक्शन है, डिसीज्ड एस्टेट प्रोटेक्टेड रहती है, फ्लक्चुएशन इन प्रॉफिट क्यों हो रही है. एक पॉइंट ये भी है ऑडिट का कि इफ़ यू वॉन्ट टू नो द फ्लक्चुएशन इन प्रॉफिट, तो ऑडिटेड अकाउंट्स आपको बहुत बेनिफिट्स करते हैं कि हमारा जो प्रॉफिट मार्जिन है कभी गिर रहा है कभी बढ़ रहा है, तो व्हाट आर द रीजंस बिहाइंड देम. एज इट इज़ अगर आप बजट मेक देखना चाहते हैं, वैल्यूएबल एडवाइसेस लेना चाहते हैं ऑडिटर की, तो वो आप ऑडिटेड अकाउंट से ले सकते हैं. एडवांटेज टू गवर्नमेंट, ये हम इससे पहले पढ़ चुके हैं ये सारे पॉइंट्स. इसी तरीके से स्टूडेंट अब हम इसकी मूव करते हैं डिसएडवांटेजेस ऑफ ऑडिट की तरफ, कि ऑडिट के जहां खूबियां हैं वहां उसकी कुछ खामियां भी होती हैं. पहली खामी इसमें यह है कि फ्रॉड मैनेजमेंट बाय मैनेजमेंट, कि ऑडिटिंग फेल्स टू चेक प्लान फ्रॉड्स, कि जो मैनेजमेंट होती है कैन प्ले ट्रिक्स टू मैनिपुलेट द अकाउंट्स इन ऑर्डर टू कंसील देयर इन एफिशिएंसीज, कि वो मुख्तलिफ तरीकों से अपने जो इन एफिशिएंसीज हैं उनको दूर करने के लिए कोई ना कोई ट्रिक्स करती है. और द फ्रॉड कमिटेड इन सच सर्कमस्टांसेस आर नॉट डिस्क्लोज, और वो सारे फ्रॉड्स जो हैं वो रियल बुक्स ऑफ अकाउंट्स में डिस्क्लोज नहीं होते. द ऑडिट कैन अकाउंट्स कैन नॉट शो ट्रू एंड फेयर व्यू, तो बिल्कुल इस वजह से हम ये कह सकते हैं कि वो जो ऑडिट एट द एंड रिपोर्ट दे के जाता है कि एवरीथिंग इज फंक्शनिंग एज इट शुड बी, तो वो किसी हद तक कंप्रोमाइज हो जाती है. तो फ्रॉड बाय मैनेजमेंट ये ऑडिट की खामी है कि मैनेजमेंट बड़ी प्लानिंग से फ्रॉड करेगी तो वो ऑडिट में रिफ्लेक्ट नहीं हो पाता. नंबर टू पॉइंट पे है रॉन्ग सर्टिफिकेट्स, कि ऑडिटिंग इज बेस्ड ऑन मैनी सर्टिफिकेट्स टेकन फ्रॉम मैनेजमेंट एंड अदर पर्सन, दीज सर्टिफिकेट्स मे नॉट डिस्क्लोज ट्रू इंफॉर्मेशन, ऑडिटिंग मे फेल टू प्रोवाइड डिजायर्ड रिजल्ट्स. When these certificates provide wrong information, the financial statement cannot show correct position. यकीनन वो सर्टिफिकेट से ठीक नहीं है और उन्हीं सर्टिफिकेट्स को बेस करके ऑडिटर ने अपनी रिपोर्ट बनाई, तो यकीनन वो रिपोर्ट भी किसी हद तक ठीक नहीं हो सकती. As it is, misleading clarification है कि ऑडिटिंग fails to disclose correct information, the background of entries may not be clear to the audit staff. The management may not provide correct clarification, or the auditor is bound to present his report even if the clarification is not true. So audit fails to help persons relying on it. तो ये तो बहुत वाज़े हो गया कि mislead हो जाता है और जिन जिन लोगों ने उसके ऊपर rely किया वो सारा fail हो जाएगा. यकीनन आपको उम्मीद है कि समझ भी आ रही होंगी ये पॉइंट्स. अगर फिर भी स्टूडेंट्स को कोई इसमें clarification दरकार है तो ज़रूर मुझे मैसेज करें. पॉइंट नंबर फोर पे नो ट्रू पिक्चर्स हैं, कि द ऑडिटिंग डज नॉट शो सेंट परसेंट पिक्चर, जो कि ट्रू होगी ट्रू पिक्चर. द ऑडिटर रिलाइज ऑन द फैक्ट्स एंड फिगर्स शोन इन द बुक्स ऑफ अकाउंट, व्हेन फिगर्स हैव बीन मैनिपुलेटेड ऑडिटेड ऑडिटिंग फेल्स टू डिस्क्लोज द ट्रू पिक्चर. तो यकीनन जब मैनेजमेंट ही अपने फिगर्स को मैनिपुलेट कर जाती है तो ट्रू पिक्चर दिखाना बहुत मुश्किल है. द पर्पज ऑफ ऑडिट फेल व्हेन इट इज अनएबल टू डिपेक्ट रियल सेंस ऑफ द बिजनेस अफेयर, क्योंकि बिजनेस की मैनेजमेंट और बिजनेस की जो अकाउंटिंग स्टाफ है वो इस चीज़ के ट्रू बुक्स ऑफ अकाउंट है वो शो नहीं कर पाए, तो यकीनन ऑडिट भी वहाँ पे फेल हो जाएगा. एज इट इज़ नंबर फाइव पे नो करेक्ट व्यू है, कि देयर आर लिमिटेशंस ऑफ अकाउंटिंग, अकाउंटिंग फिगर्स आर नॉट फैक्ट्स, दे आर बेस्ड ऑन ओपिनियंस, तो मोर ओवर द ऑडिटर हैज़ टू मेक जजमेंट ऑन वेरियस मैटर्स और द पर्सनल जजमेंट मे बी रॉन्ग इन सर्टन केसेस, हैंस अनएबल टू डिस्क्लोज करेक्ट व्यू. तो लिहाजा एक पॉइंट ये भी इसमें कारगर हो सकता है डिसएडवांटेजेस में. As it is no suggestion. Point number six, the audit is conducted to show the fair view of the financial statement. Auditing is not concerned with management policies. The auditor cannot guide the concern for better use of capital. The auditor examine what has been done. So he is unable to suggest how it should have been done. तो एक पॉइंट हम ये कह सकते हैं कि आप उसकी सजेशन किसी हद तक नहीं ले सकते. वैसे लीगली ऑडिटर आज नॉट बाउंड टू गिव यू अ सजेशन, लेकिन चूंकि वो टेक्निकल हैंड एक्सपर्ट्स होते हैं, बहुत से बिजनेस से गुजर के आए होते हैं, तो लिहाजा किसी ना किसी मैटर पे वो आपको गाइड जरूर कर जाते हैं. लेकिन यहाँ पे वही पॉइंट है कि आप उनके हर सजेशन को नहीं देख सकते, आपको खुद भी इन द सर्कमस्टांसिस बेहतर वो देखना पड़ता है. पॉइंट नंबर सेवन पे एब्सेंस ऑफ ऑनेस्टी है, कि द ऑडिटिंग वर्क डिपेंड्स ऑन वेरियस प्रोफेशनल्स एंड पर्सनल क्वालिटीज ऑफ एन ऑडिटर. Honesty and independence are highly essential traits. The auditor must certify what is true.
it should not be influenced by the management and other parties. The absence of the honesty and independence means failure of audit purpose. तो अगर यही दो चीज़ें गायब हो जाएं तो सारे का सारा जो audit करवाने का जो purpose होता है वो बहुत ज़्यादा पीछे चला जाता है, क्योंकि shareholders का जो right है जिसको protect करने के लिए auditors को यहाँ भेजा गया है, तो वो सारे का सारा compromise हो जाएगा अगर honesty और independence ना रहे। और आखिरी point होगा disadvantages का, कि high cost होती है, the auditing work is completed with cost or the cost of audit should not exceed the cost of errors and fraud. This is the main point. So the small scale enterprises consider it as burden on their performance. So lehaza wo audit hi nahi karwa pate. So is wajah se ye chand wo points hain ke jo disadvantage ki taraf business ke dikhate hain, audit ka sorry dikha rahe hote hain. To isi tarike se hum iska conclusion crux kya denge, ke through though the disadvantages suggest that audit might be a burden on some concern, but a careful analysis of the advantages suggests that the audit should be carried out on a regular basis to make it fruitful of for a concern. तो ये एक छोटा सा बच्चों हमारे पास एक सवाल सा था कि जिसके जरिए से हमने ये साबित किया कि किस तरीके से बिजनेस के एडवांटेज और डिसएडवांटेजेस होते हैं और ऑडिट क्या सॉरी बिजनेस के नहीं ऑडिट के एडवांटेज और डिसएडवांटेज होते हैं और ये किस तरीके से बिजनेस को बेनिफिट करता है और किस तरीके से बिजनेस को नुकसान भी पहुंचा सकता है। तो उम्मीद करता हूँ कि बच्चों आपको समझ आई होगी और इन केस ऑफ एनी क्यूरी अगर आप चाहते हैं कि मजीद इसमें कोई क्लैरिफिकेशन है तो ज़रूर मुझे मैसेज करें एंड आई विल श्योरली और डेफिनेटली आंसर योर क्वेश्चन। उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी, अगर ये पसंद आई है तो ज़रूर मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि इस तरह का मज़ीद कंटेंट्स आपको आगे भी मिलता रहे। तो अगली वीडियोस तक के लिए मुझे इजाज़त दें, अल्लाह हाफिज़।